Hello student, today I will explain you next problem. Dabur Private Limited, Dombivli was incorporated on the 1st May 2018 to take over the running business from 1st January 2018. The following is the profit and loss account for the year ended 31st December 2018. And the profit and loss account are as under debit side, to rent and taxes 12,000, to discount on sales 3,500, to insurance 3,000, to discount on issue of share 3,000, to electricity lighting 2,400, to commission 6,000, to staff salaries 36,000, to carriage 3,000, to sundry expenses 7,500, to reorganization expenses 4,300, to sales promotion expenses 4,000, to bank interest 1,500, to irrecoverable debts 2,000, to discount on issue of debenture 6,300, to telegram charges 3,000, and to net profit carried down 60,000, and credit side is by gross profit brought down 1,55,000, and by interest on investment 2,500, and balance sheet total is 1,57,500. The following details are also made available. First one is the total turnover for the year ended 31st December 2018 was as follows. Cash sales 1,29,000, credit sales 3,71,000, of which rupees 2 lakh were for the period up to 30th April 2018. Second one, investments were taken over by the company from the vendors as a part of purchase consideration. Third one is sales promotion expenses were directly proportionate to the turnover of the company. Ascertain the profit earned prior to and the post incorporation period. Also state very clearly the amount of profit available to write down goodwill. Okay, this is the problem. Dabur Private Limited, Dombivli was incorporated 1st May 2018 and to take over the running business from 1st January 2018. Okay, uske baad unhone first adjustment is the total turnover for the year ended. Cash sales is 1,29,000 and credit sales is 3,71,000. Okay, उसमें से 2 lakh were for the period up to 30th April है. जो total sales है उसमें से 2 lakh कब तक है? Up to 30th April तक है. ये हो गई adjustment. Okay, second adjustment क्या है हमारी? Investment. Investment were taken over by the company from the vendors as a part of purchase consideration. And third one जो adjustment है वो sales promotion expenses के ऊपर है. Okay, तो first rule हमारा क्या है problem solve करते समय? First tick out the adjustment items. Okay, जिसके ऊपर adjustment है उसे tick out करना है. Then हमें क्या करना है? इम्पॉर्टेंट डेट्स फाइंड आउट करनी है. ओके, तो हम क्या करेंगे? वर्किंग नोट बनाएंगे. उसमें इम्पॉर्टेंट डेट्स क्या होगी? डेट ऑफ परचेस क्या है? 1st January 2018 है. डेट ऑफ परचेस क्या है? 1st January 2018 है. मतलब हमारा जो बिजनेस था, जो डाबर प्राइवेट लिमिटेड था, वो जो प्रॉब्लम था उसमें क्या था हमारा? सॉरी,
उसमें इम्पोर्टेंट डेट क्या थे, मतलब प्राइवेट डाबर प्राइवेट लिमिटेड जो है उन्होंने क्या किया है, बिजनेस जो है वो 1 जनवरी को क्या किया है, परचेस किया है या फिर एक्वायर किया है। तो डेट ऑफ परचेस क्या है हमारे, 1 जनवरी 2018 है। स्क्रीन थोड़ी बड़ी करते हो, क्या डेट दिख अच्छे से दिखेंगे आप लोग। उसके बाद डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन कौन सी है हमारी, 1 मई 2018, मतलब इनकॉर्पोरेटेड ऑन 1 मई 2018 हमें प्रॉब्लम में बताया है। मतलब इनकॉर्पोरेशन डेट और रजिस्ट्रेशन डेट क्या है, 1 मई 2018। एंड फिनेंशियल क्लोज जो है वो है 31 दिसंबर 2018। ओके, मतलब इम्पॉर्टेंट डेट्स हो गई, डेट ऑफ परचेस 1 जनवरी 2018, डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन 1 मई 2018 एंड फिनेंशियल क्लोज जो है वो है 30 दिसंबर 2018। ओके, उसके बाद हम क्या करेंगे, टाइम रेशो कैलकुलेट करेंगे। टाइम रेशो कैसे कैलकुलेट करते हैं, प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड इज टू पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड। ओके, तो यहाँ पे हमारा प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड कितना है, डेट ऑफ परचेज टू डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन इज अवर प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड। ओके, एंड डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन टू डेट ऑफ फिनेंशियल क्लोज इज अवर पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड। तो डेट ऑफ परचेस कितनी है, 1 जनवरी 2018 टू 1 मई 2018, मीन्स जनवरी फेब्रुअरी मार्च अप्रैल, 4 मंथ्स क्या है हमारे प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड के। उसके बाद डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन टू डेट ऑफ फिनेंशियल क्लोज जो है वो है हमारा पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड। मतलब कितने मंथ्स हो गए, मई 1 टू 31 दिसंबर 8 मंथ्स हो गए। मतलब हमारा जो टाइम रेशियो है वो 4:8 है, मतलब जो टाइम रेशियो हमारा आ गया वो क्या है, 1:2 है। ओके, यहाँ तक समझ में आ गए। ओके, नेक्स्ट स्टेप है कैलकुलेशन ऑफ सेल्स रेशियो। कैलकुलेशन ऑफ सेल्स रेशियो, अब हमारा जो सेल्स है उसके ऊपर क्या है हमारा, मतलब जो एडजस्टमेंट थी उसमें क्या बताया था, द टोटल टर्नओवर ऑफ द फॉर द ईयर एंडेड, मैं प्रॉब्लम दिखाती हूँ, इसमें फर्स्ट एडजस्टमेंट है, द टोटल टर्नओवर फॉर द ईयर एंडेड 31 दिसंबर 2018 वॉज एज फॉलोज, कैश सेल्स थे 1,29,000 और क्रेडिट सेल थे 3,71,000। उसमें से उन्होंने क्या बताया, टिल जो हमारे 2 लाख है वो क्या है, अप टू 30 अप्रैल तक है। मतलब टोटल सेल में से 2 लाख जो है वो हमारे क्या है, प्री के है। मतलब 30 अप्रैल मतलब हमारा क्या है, प्री इनकॉर्पोरेशन का पीरियड है, क्योंकि हमारा प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड कब कहाँ से कहाँ तक है, 1 जनवरी टू 30 अप्रैल, फर्स्ट में मतलब 30 अप्रैल तक ही काउंटिंग करना है। मतलब जो 2 लाख है वो क्या है, हमारे प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड के हैं और जो बाकी बचते हैं वो क्या है, हमारे 3 लाख पोस्ट इनकॉर्पोरेशन के हैं। अब आपको सवाल ये होगा कि 5 लाख टोटल सेल्स कहाँ से आए। ओके, जो 1,29,000 और 3,71,000 है उसकी टोटल अगर करते हो आप, तो 3 लाख एंड 1 लाख 4 लाख और 71,000 एंड 29,000 मतलब 30,000 सॉरी 71,000 एंड 29,000 मतलब 1 लाख हो गए, और ये टोटल की हमने 3,71,000 एंड 1,29,000 तो हमारे टोटल क्या हो गई, 5 लाख हो गई। मतलब टोटल सेल्स जो है हमारे वो 5 लाख हो गए, और उसके बाद उसमें से 30 अप्रैल तक सेल्स कितने हमारे, 2 लाख हैं। ओके, मैं फिर से रिपीट करती हूँ, एडजस्टमेंट देखो,
टोटल टर्नओवर जो है हमारा कैश सेल्स है और क्रेडिट सेल मिला के 5 लाख है। ओके, उसमें से 2 लाख जो है सेल्स वो अप टू 30 अप्रैल तक है। वो कहाँ तक है? अप टू 30 अप्रैल तक है। मतलब 5 लाख में से 2 लाख जो है वो क्या है? प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड के हैं और बाकी के 3 लाख जो है वो क्या है? पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड के हैं। मतलब हमारा सेल्स रेशियो कैसे हो गया? 2 लाख इज़ टू 3 लाख, मीन्स 2:3। समझ में आ गया? ओके, तो आप राइट डाउन कैसे करोगे वर्किंग नोट में? प्री इनकॉर्पोरेशन सेल इज़ टू पोस्ट इनकॉर्पोरेशन सेल्स। वर्किंग नोट में आपको मेंशन नहीं करना है 5 लाख टोटल कैसे आ गए, मतलब कैश सेल्स और क्रेडिट सेल्स ऐड करके आए से आपको दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली लिख सकते हो वहाँ पे प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड 2 लाख और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन पीरियड के सेल्स 3 लाख। मतलब सेल्स रेशियो हमारा क्या है? 2:3 है। ओके, उसके बाद हम क्या करेंगे? जो इंटरेस्ट था वेंडर का, वो एडजस्टमेंट क्या है हमारी? इन्वेस्टमेंट वेयर टेकन ओवर बाय द कंपनी फ्रॉम द वेंडर एज अ पार्ट ऑफ परचेस कंसिडरेशन। ओके, तो इंटरेस्ट ऑन वेन इन्वेस्टमेंट इज क्रिएटेड एज अ इनकम इन टोटल टू प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड एज दिस इन्वेस्टमेंट वेयर टेकन ओवर बाय द कंपनी फ्रॉम द वेंडर्स टूगेदर विथ अदर एसेट्स एज अ पार्ट ऑफ परचेस कंसिडरेशन ऑन 1 जनवरी 2018। समझ में आ गया इंटरेस्ट टू वेंडर का? मैं फिर से रिपीट करती हूँ। हमें क्या बताया है? इन्वेस्टमेंट वेयर टेकन ओवर बाय द वेंडर, मतलब इन्वेस्टमेंट्स वेयर टेकन ओवर बाय द कंपनी फ्रॉम द वेंडर एज अ पार्ट ऑफ परचेस कंसिडरेशन। जो इंटरेस्ट है वेंडर का, उन्होंने कैसे लिया है? एज अ पार्ट ऑफ परचेस कंसिडरेशन। दैट्स वाई वी राइट डाउन सोल्यूशन फॉर दिस एडजस्टमेंट। इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट इज क्रिएटेड एज अ इनकम इन टोटल टू प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड। ओके, एज दिस इन्वेस्टमेंट्स वेर टेकन ओवर बाय द कंपनी फ्रॉम द वेंडर्स टूगेदर विथ अदर एसेट्स एज अ पार्ट ऑफ परचेस कंसिडरेशन ऑन 1 जनवरी 2018। ओके, नाउ लास्ट एडजस्टमेंट इज सेल्स प्रमोशन एक्सपेंसेस के ऊपर डिपेंड है। ओके, सेल्स प्रमोशन एक्सपेंसेस वेर डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट टू टर्नओवर ऑफ द कंपनी, हेंस एलोकेटेड इन द सेल्स रेशियो। जो सेल्स प्रमोशन एक्सपेंसेस होते हैं वो किसके ऊपर डिपेंड होते हैं? सेल्स के ऊपर। मतलब जो भी सेल्स है, सेल्स प्रमोशन एक्सपेंसेस है, वो हम कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे? सेल्स रेशियो के ऊपर। मतलब सेल्स रेशियो जो है उसके रेशियो में हम क्या करेंगे? सेल्स प्रमोशन एक्सपेंसेस डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। ओके, अब हम क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप? हम कॉलम बनाएंगे, मतलब प्रॉपर प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। ओके, ये हो गए हमारे वर्किंग नोट। वर्किंग नोट को भी हमारे क्या है? मार्क्स है। तो जो भी हम वर्किंग नोट बनाएंगे उसे हमें मार्क्स है, इसलिए वो उसी हिसाब से ही हमें प्रिपेयर करना है। ओके, और विदाउट वर्किंग नोट आप प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे जो एक्सपेंसेस है वो टाइम रेशियो और सेल्स रेशियो के हिसाब से ही हमें क्या करने हैं? डिस्ट्रीब्यूट करने हैं प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन के पीरियड में। ओके, तो अब हम नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे? कॉलम प्रिपरेशन करेंगे। फर्स्ट हम क्या बोलते हैं उसको, जब हम प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो उसे हम हेडिंग देंगे। इन द बुक्स ऑफ डाबर प्राइवेट लिमिटेड डोंबिवली, स्टेटमेंट शोइंग प्रॉफिट्स प्रायर टू एंड पोस्ट इनकॉर्पोरेशन फॉर द ईयर एंडेड 31 दिसंबर 2018। मतलब हम प्रॉफिट्स प्रायर टू इनकॉर्पोरेशन, हमारा जो टॉपिक है
इसमें इंक्लूड ही है कि हम प्री इनकॉर्पोरेशन के एक्सपेंसेस और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन के एक्सपेंसेस एक साथ लेके उसे टाइम और सेल्स रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करें। इसलिए जो हेडिंग देते हैं हम वो उस हिसाब से ही देते हैं, स्टेटमेंट शोइंग प्रॉफिट्स प्रायर टू एंड पोस्ट इनकॉर्पोरेशन फॉर द ईयर एंडेड 31 दिसंबर 2018। ओके, अब हमें क्या करना है, कॉलम प्रिपेयर करने हैं। मैंने जैसे बताया था, जब भी हम प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तब हम क्या करते हैं, फर्स्ट हमारे पास क्या है, टोटल हमें कितने कॉलम्स बनाने हैं, पर्टिकुलर, बेसिस ऑफ एलोकेशन, रेशियो, टोटल, प्री इनकॉर्पोरेशन के 2 कॉलम और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन के 2 कॉलम। मतलब टोटल 6 मेन कॉलम है और प्री और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन में 2 कॉलम्स हैं। ओके, उसके बाद हम क्या करेंगे, पर्टिकुलर में लिखेंगे ग्रॉस प्रॉफिट। जैसे मैंने बताया था, आप लोगों को स्क्रीन क्लियर दिख रही है ना? ओके, अगर कुछ इशू है तो आप बुक भी रेफर कर सकते हो। ओके, ग्रॉस प्रॉफिट जो है एज पर हमारा प्रॉफिट एंड लॉस जो है वहाँ से लेना है, मतलब ग्रॉस प्रॉफिट एज पर द प्रॉफिट एंड लॉस। ओके, क्रेडिट साइड में जो ग्रॉस प्रॉफिट है, बाय ग्रॉस प्रॉफिट ब्रॉट डाउन, वो एज इट इज़ हमें लेना है। और वो ग्रॉस प्रॉफिट हमें क्या करना है, प्रॉफिट है मतलब सेल्स के ऊपर डिपेंड है, इसलिए वो सेल्स रेशियो में हमें क्या करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है। ओके, तो ग्रॉस प्रॉफिट लिखेंगे पर्टिकुलर में, बेसिस ऑफ एलोकेशन में लिखेंगे सेल्स, रेशियो में लिखेंगे 2:3, टोटल में लिखेंगे 1,55,000 और प्री और पोस्ट इनकॉर्पोरेशन में उसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे 1,55,000 2:3 में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो प्री के क्रेडिट को आते हैं 62,000 और पोस्ट के क्रेडिट को आते हैं 93,000। ओके, उसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस की जो क्रेडिट साइड है वहाँ पे बाय इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट भी लिखा है। ओके, मतलब वो इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे सेल मतलब जो हमारा ग्रॉस प्रॉफिट है उसमें जो इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट है वो क्या करेंगे, हम ग्रॉस प्रॉफिट में ऐड कर देंगे। मतलब जो भी प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड को जो भी हमारे आइटम्स आते हैं वो हम क्या करेंगे, ग्रॉस प्रॉफिट में ऐड करते जाएंगे। और वो मतलब टाइम रेशियो में जाते हैं तो टाइम में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, सेल्स में जाते हैं तो सेल्स में, या एक्चुअल में जाते हैं एक्चुअल में, एक्चुअल में मतलब डायरेक्टली पोस्ट या डायरेक्टली प्री में जाएंगे। इसलिए अब इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट जो है वो अमाउंट कितनी है, 2,500, वो कहाँ जाती है, प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड में, वो कहाँ जाती है, प्री इनकॉर्पोरेशन पीरियड में जाती है। इसलिए हम क्या करेंगे, इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट बेसिस ऑफ एलोकेशन में लिखेंगे एक्चुअल, रेशियो में आते हैं डैश और टोटल में आएंगे 2,500 और प्री के क्रेडिट साइड को लिखेंगे 2,500। ओके, यहाँ तक हो गई हमारी क्रेडिट साइड, प्रॉफिट एंड लॉस की जो थी वो हमने राइट डाउन कर ली। अब हम क्या करेंगे, जो टोटल है, टोटल का जो कॉलम है उसमें हम क्या करेंगे, 1,55,000 प्लस 2,500, 1,55,000 प्लस 2,500 मतलब टोटल हो गई हमारी 1,57,500। यहाँ तक समझ में आ गया? ओके, अब नेक्स्ट जो हमारी स्टेप है, हम क्या करेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस की जो डेबिट साइड है वो हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। मतलब हमने पहले से जो भी एडजस्टमेंट है उसको टिक आउट करके रखा था और वो एडजस्टमेंट सॉल्व किए थे। ओके, तो अब हम पहले क्या लेंगे, रेंट एंड टैक्सेस। रेंट एंड टैक्सेस किसके ऊपर मतलब कौन से रेशो में जाएंगे, टाइम रेशो में, इसलिए हम क्या करेंगे, रेंट एंड टैक्सेस में पर्टिकुलर में लिख दिया रेंट एंड टैक्सेस, उसके बाद
बेसिस ऑफ एलोकेशन में लिखेंगे टाइम और रेशियो में लिखेंगे 1:2, एंड जो भी हमारे 12,000 अमाउंट है वो प्री और पोस्ट में डिस्ट्रीब्यूट कर लिखेंगे, डिस्ट्रीब्यूट करके 4,000 and 8,000। नेक्स्ट है डिस्काउंट ऑन सेल्स। सेल्स बेसिस ऑफ एलोकेशन में सेल्स रेशियो होगा 2:3, एंड उसके बाद जो 3,500 वो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे 1,400 and 2,100। उसके बाद है इंश्योरेंस। इंश्योरेंस भी टाइम रेशियो में जाएगा, 1:2 में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे 3,000 को, मतलब अमाउंट आएगी 1,000 and 2,000। नेक्स्ट डिस्काउंट ऑन इशू ऑफ शेयर्स। डिस्काउंट ऑन इशू ऑफ शेयर्स डायरेक्टली जाते हैं पोस्ट इन कॉरपोरेशन में, तो हम बेसिस ऑफ एलोकेशन में लिखेंगे पोस्ट, रेशियो में लिखेंगे डैश, टोटल है 3,000 और डायरेक्टली पोस्ट में पोस्ट कर देंगे 3,000। उसके बाद इलेक्ट्रिकसिटी लाइटिंग। इलेक्ट्रिकसिटी लाइटिंग क्या है, टाइम रेशियो में जाएगा। टाइम रेशियो का बेसिस ऑफ एलोकेशन है 1:2। टाइम रेशियो क्या है, 1:2, अमाउंट है 2,400 और हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे 800 और 1,600 में। ओके, उसके बाद क्या है कमीशन। कमीशन जो है वो सेल्स के ऊपर आएगा। सेल्स जो है वो सेल्स का रेशो जो है वो 2:3 है। ओके, तो कमीशन हम क्या करेंगे, सेल्स में लिखेंगे बेसिस ऑफ एलोकेशन में 2:3 में 6,000 डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, मतलब 2,400 and 3,600। ओके, उसके बाद आता है स्टाफ सैलरी। स्टाफ सैलरीज मतलब सैलरी जो है वो क्या होती है, टाइम रेशियो में जाएगी, इसलिए टाइम रेशियो बेसिस ऑफ एलोकेशन में लिखेंगे। रेशियो है 1:2, अमाउंट है 36,000 टोटल में लिखेंगे और डिस्ट्रीब्यूट करेंगे प्री को 12,000 एंड पोस्ट को 24,000। देन उसके बाद आता है कैरेज। कैरेज सेल्स के ऊपर जाते हैं, मतलब सेल्स रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। रेशियो है 1:2, सॉरी सेल्स का रेशियो है 2:3, अमाउंट है 3,000, तो प्री को जाएगी 1,200 एंड पोस्ट को जाएंगी 1,800। ओके, उसके बाद नेक्स्ट जो है सन्ड्री एक्सपेंसेस है। एक्सपेंसेस है मतलब टाइम रेशियो में लिखेंगे हम, बेसिस ऑफ एलोकेशन में लिखेंगे टाइम। उसके बाद हम क्या करेंगे, टाइम रेशियो जो है वो है 1:2, टोटल में लिखेंगे 7,500, मतलब 2,500 and 5,000 हम पोस्ट कर देंगे। ओके, उसके बाद जो है वो है रीऑर्गेनाइजेशन एक्सपेंसेस। रीऑर्गेनाइजेशन एक्सपेंसेस जो है वो डायरेक्टली पोस्ट में पोस्ट कर देंगे हम, इसलिए रेशियो में डैश आएगी। अमाउंट जो है टोटल में लिखेंगे 4,300 और वो डायरेक्टली हम पोस्ट कर देंगे पोस्ट में। ओके, उसके बाद सेल्स प्रमोशन एक्सपेंसेस जो है वो एक्चुअल मतलब सेल्स प्रमोशन एक्सपेंसेस सेल्स से रिलेटेड है। एडजस्टमेंट में बताया था उन्होंने डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट टू द टर्नओवर ऑफ द कंपनी, मतलब एडजस्टमेंट जब हम कोई एडजस्टमेंट करते हैं दैट टाइम हम क्या करते हैं वो एक्चुअल में देते हैं, लेकिन हमें एडजस्टमेंट में क्या बताया है कि जो वो प्रमोशन सेल्स प्रमोशन एक्सपेंसेस है वो क्या करने हैं, प्रोपोर्शनेट टू द टर्नओवर ऑफ द कंपनी, मतलब सेल्स से रिलेटेड है, इसलिए हम क्या करेंगे, लिखेंगे एक्चुअल बेसिस ऑफ एलोकेशन में लेकिन डिस्ट्रीब्यूट करेंगे सेल्स रेशियो से। समझ में आ गया, सेल्स प्रमोशन एक्सपेंसेस जो है वो सेल्स से ही रिलेटेड है लेकिन एडजस्टमेंट
में बताया है, इसलिए हम बेसिस ऑफ एलोकेशन में एक्चुअल लिखेंगे और डिस्ट्रीब्यूट करेंगे सेल्स रेशियो से. ओके, मतलब अमाउंट क्या है वो 4000. 4000 कैसे डिस्ट्रीब्यूट हो गए 1600 एंड 2400 में. ओके, उसके बाद है बैंक इंटरेस्ट. बैंक इंटरेस्ट क्या है, टाइम रेशियो में जाएगा, 1:2 रेशियो है. 1500 हम डिस्ट्रीब्यूट कैसे करेंगे, 500 एंड 1000. उसके बाद इरिकवरेबल डेब्ट्स है जो सेल्स से रिलेटेड होते हैं, इसलिए हम बेसिस ऑफ एलोकेशन में सेल्स लिखेंगे और उसका रेशियो है 2:3. और टोटल हमारे जो है अमाउंट 2000, वो तो 2000 हम 2:3 में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, 800 एंड 1200. उसके बाद डिस्काउंट ऑन इशू ऑफ डिबेंचर है. डिस्काउंट ऑन इशू ऑफ डिबेंचर डायरेक्टली पोस्ट में पोस्ट कर देंगे 6300. उसके बाद टेलीग्राम चार्जेस हैं, वो है बेसिस टाइम में जाएंगे. बेसिस ऑफ एलोकेशन में लिखेंगे हम टाइम, 1:2 में 3000 डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, 1000 एंड 2000. ओके, यहाँ तक समझ में आ गए हमने क्या किया, क्रेडिट साइड पहले सॉल्व कर ली, उसके बाद डेबिट कर ली. अब हम क्या करेंगे, नेट प्रॉफिट एज पर प्रॉफिट एंड लॉस राइट डाउन करेंगे 60000. क्या करेंगे, नेट प्रॉफिट एज पर बैलेंस शीट हम लिखेंगे 60000. अब हमारा प्रॉब्लम सही है या गलत है ये हम कैसे चेक करेंगे, जब हम रेवेन्यू कैपिटल और प्रॉफिट और कैपिटल प्रॉफिट कैलकुलेट करेंगे, दैट टाइम हमारे दोनों की टोटल 60000 आने चाहिए. मतलब जो नेट प्रॉफिट बताया गया है प्रॉब्लम में वो और हमारा कैलकुलेशन किया हुआ प्रॉफिट सेम आना चाहिए, मतलब हमारा प्रॉब्लम सही हो गया. ओके, अब हम क्या करेंगे, जो टोटल का कॉलम है उसमें 1,57,500 हमने क्या कर दिया, टोटल लिखी थी ग्रॉस प्रॉफिट प्लस इंटरेस्ट. और अब हम क्या करेंगे, जो डेबिट साइड का हमने पोस्टिंग किया था उसकी टोटल बनाएंगे, तो वो टोटल कितनी हो गई, 97,500. मतलब टोटल जो है हमारी 97,500 प्लस 60,000, मतलब वो हो गई हमारी 1,57,500, जो हमारी क्रेडिट साइड की टोटल थी उससे ये मैच हो गई, मतलब टोटल का कॉलम टैली हो गया. नेक्स्ट हम करेंगे प्री इनकॉर्पोरेशन का टैली. प्री इनकॉर्पोरेशन का क्रेडिट साइड को है 62,000 प्लस 2,500, मतलब 64,500. मतलब डेबिट साइड को हमें क्या है, 35,300 चाहिए, मतलब कम थे हमारे पास, हमारे डेबिट साइड की टोटल आ गई थी 29,200. ओके, इसलिए हमारा कैपिटल प्रॉफिट कितना हो गया, 64,500 माइनस 29,200. रिपीट करती हूँ फिर से, कैपिटल प्रॉफिट इज इक्वल टू 64,500 माइनस 29,200 इज इक्वल टू 35,300 इज आवर कैपिटल प्रॉफिट. ओके, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन में हम क्या करेंगे, पोस्ट इनकॉर्पोरेशन के क्रेडिट साइड है 93,000 और डेबिट साइड की टोटल आ गई थी 68,300. तो सेम जैसे हमने प्री का किया वैसे ही इसका टैली कर देंगे, 93,000 माइनस 68,300 इज इक्वल टू 24,700 इज अवर रेवेन्यू प्रॉफिट. ओके, समझ में आ गया यहाँ तक. अब आप लोगों को क्या करना है, घर में इस घर पे इस प्रॉब्लम की प्रैक्टिस करनी है. ओके, अब मैं नेक्स्ट लेक्चर को और एक प्रॉब्लम लूँगी, मतलब और दो प्रॉब्लम अगर मैंने ले लिए तो हमारा ये चैप्टर जो है वो ख़त्म होगा. और आप लोगों को आई थिंक अब समझ में आ गया है व्हाट इज़ द प्रॉफिट प्रायर एंड व्हाट इज़ द पोस्ट
इनकॉर्पोरेशन पीरियड मतलब दोनों के मीनिंग और हाउ टू एक्चुअल हाउ टू कैलकुलेट प्रॉब्लम. ओके, तो नेक्स्ट लेक्चर को मैं नेक्स्ट प्रॉब्लम लूँगी. थैंक यू.